दोस्तों नमस्कार। मैं आपका अपने YouTube चैनल अपना डॉक्टर में हार्दिक स्वागत करता हूं। कल किसी वजह से मैं वीडियो नहीं डाल पाया, जिसके लिए मैं सॉरी बोलता हूं। लेकिन अब पर डे एक वीडियो कम से कम पड़ेगी आप लोगों को नई नई दवा की जानकारी के लिए। दोस्तों आज हम जिस के बारे में जानकारी आपको देने जा रहे हैं वो बच्चों के जकड़न के लिए है। जैसे छोटे बच्चे हम लोग घर में हैं, जकड़न हो जाती है, सांस चलने लगती है या बच्चा सांस नहीं ले पाता है, उसके बाद बच्चे को जकड़न बहुत ज़्यादा होती है, नाक बहती रहती है, नाक निकल रही है, नाक बहती चली जा रही है और बच्चे को सांस लेने में दिक्कत है, सीने में घर घर की आवाज़ आ रही है। तो उसके लिए मैं आपको मेडिसिन बताने जा रहा हूँ। और अगर हल्का बुखार भी है तो है तो दोस्तों उसके सबसे पहली मेडिसिन है, उसका नाम है LDACP। ये सिरप में आता है और देखिए आप लोग ध्यान से देख लीजिए, ये एल्केम कंपनी की दवा है। इसमें जो कॉम्बिनेशन होता है एसिक्लोफेनेक प्लस पैरासीटामोल होता है। इसकी मार्केट 60 रुपये होती है। अगर आप बार्गेनिंग करेंगे तो मेडिकल स्टोर वाले से आपको लगभग 50 रुपये दे देगा। बहुत अच्छी दवा है दोस्तों। ये दूसरी दवा जो जकड़न के लिए मेन में काम आती है, ये अजिथ्रोमाइसिन है। JD करके आती है, JD 100, क्योंकि छोटे बच्चों के लिए 4 साल से छोटे बच्चों के लिए 100 आती है। ये बड़े बच्चों के लिए है, जो 4 साल से बड़े उनके लिए होती है। इसकी MRP लगभग 100 रुपये है, लेकिन जो JD 100 उसकी MRP सिर्फ 60 रुपये लगभग होती है। और ये ब्रांड कंपनी की दवा होती है, इसमें बार्गेनिंग करने का चांस बहुत कम है। दूसरी दवा दोस्तों ये है। और जो तीसरी दवा दोस्तों इसके साथ यूज होती है, उसका नाम मेन दवा है ये मोंटेलुकास्ट। मोंटेलुकास्ट नाम से आती है, ये मैनकाइंड कंपनी की दवा है। मोंटेलुकास्ट लियोसिट्रेजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड सोडियम होता है इसमें। और ये दवा देख लीजिए MRP, आप इसकी देख लीजिए, इसकी MRP है 43 रुपये, ठीक है ना। तो ये आपको लगभग 35 रुपये मिल जाती है। दोस्तों देखिए इसके बारे में मैं बताना आपसे चाहता हूँ। आप लोग इसकी डोज समझ लीजिए कि छोटे बच्चों को डोज देनी कितनी है। दोस्तों जो इसकी डोज होती है, जो बच्चा 3 साल से 4 साल के बीच में है तो उसको ये आपको 5 ml देना है। 5 ml एक बार आपको सुबह शाम LDACP 5 ml देनी है। 5 ml सुबह, 5 ml शाम देना है। दूसरी दवा JD करके है, जिसमें जिथ्रोमाइसिन सस्पेंशन होता है 100 mg, उसको आपको 5 ml दोपहर में एक बार देना है। और जो तीसरी दवा मोंटीकोप देना है, मोंटीकोप भी एक बार ही देना है दिन भर में। अगर जकड़न बहुत ज़्यादा है तो आप 2 बार दे सकते हैं, लेकिन फिर ML कम करके देंगे। तो आप लोग इसका डोज समझ लीजिए दोस्तों। जो पहला डोज है LDACP आपको 5 ml सुबह और शाम देनी है। दूसरी दवा मोंटी को 5 ml आपको देना है, चाहे सुबह शाम कभी भी दे सकते हैं। तीसरी अजिथ्रो है जो आपको दोपहर में देना है। दोस्तों इस तरह देखेंगे कि छोटे बच्चों की जकड़न है, बहुत ही जल्दी 2 दिन में से भी ये दवा बहुत तेज असर करती है और 2 दिन में आपको रिजल्ट मिल जाएगा। और इसके साथ साथ आप एक काम और कर सकते हैं, अगर बच्चों को सर्दी ज़्यादा लग गई है तो उनके नाभि में हल्का सा हींग में थोड़ा घी मिला के नाक में लगा दें, नाभि में, और उसके जो पैर के नाखून होते हैं उस पर आप लगा दें। देखेंगे बच्चों को बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो जाएगा और बच्चा बहुत जल्दी सही हो जाएगा। तो दोस्तों इसी नई जानकारी के साथ, और आपको अगर आप मेरा चैनल पसंद आ रहा है, मेरी ये कोशिश जो मैं कर रहा हूँ आप लोग के लिए अगर पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। और कोई किसी भी दवा के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए हो दोस्तों तो आप मुझे कमेंट करें, मैं पूरी कोशिश करूँगा उसके बारे में आपको बताने के लिए। तो आई होप इसी जानकारी के साथ कि आपको जानकारी पसंद आ रही है। मैं आपसे विदा लेता हूँ, फिर अगली वीडियो में कल मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, गुड नाइट।